टीम ओडिया मनोरंजन भिन्न स्वादर। नमस्कार, मु डॉक्टर दामोदर बिंधाणी, वरिष्ठ श्वास एवं निद्रा रोग विशेषज्ञ। मु आज घुंगुड़ी जनित समस्या एवं निराकरण उपरे याकू जानवे केमिति ता उपरे मु किछिटा आलोचना करी। तो घुंगुड़ी एक साधारण प्रक्रिया जदि कह जाए तो घुंगुड़ी प्राय समस्त लोक वृद्ध ठर आरंभ करी छोट शिशु पर्यंत समस्ते किसी ना कि भविष्य जीवन में केवे ना केवे समस्ते घुंगुड़ी मारती। तो घुंगुड़ी कहीं हुए तो साधारण भाव में घुंगुड़ी एक साधारण प्रक्रिया जमीती कि जदि गला पाखर रंध्र आमर साधारण भाव में आमर जो निश्वास रंध्र अच्छी श्वास रंध्र अच्छी सी एक तिर्यक भाव देगी आमर नाक आ पाटी देगी एमती गोटे टांजेंशियल होगी से भीतर को जाऊँगी जो द्वारा कि आमर जो ओरोफारेंजियल एरिया अच्छी जोटी कि आमर जीभर जोटा कि जीभर शेष भाग एवं आमर जोटा कि गलार पछपट एवं जोटा कि इभुला कह जाए गोटे जो जोटा कि छोट जीव कह जाए से जो जगार कौन हुए जदि अत्यधिक मांस वृद्धि जो किंबा फैट जो चर्बी जदि चारिपटे जदि जमा हवा जो से निश्वास अटकी जाए ता द्वारा कौन हुए निश्वास जीवार जो रंध्र सरू हो जाए से गोटे घुंगुड़ी हुए। तेणु घुंगुड़ी केमिति भाव में आम जाना प्रथम कथा है ये रात्रि में आम जाना केमती घुंगुड़ी होती। तो घुंगुड़ी कौन हुए प्रथम है स्नोरिंग जोर अत्यधिक घुंगुड़ी मारा जाए किंतु से जी पेसेंट जी रोगी सी केवे जानीपारे जे मोर घुंगुड़ी होची बोली किंतु तार जो बेड पार्टनर सी लक्ष्य करे जे लोकटी बहुत जोर घुंगुड़ी मारुचे एवं मझे मझे निश्वास बंद हो जो बंद हो जाए सेटा मिनिटे 1.5 मिनिट 2 मिनिट पर्यंत भी गोटे गोटे लोकंर बंद हो जाए जोटा कि साइलेंट मृतजीव भाया पड़ी रही जाती ताकू कहती आपनिया 10 सेकेंड रु जदि अधिक बंद है ताकू कहती आपनिया तापर बारंबार कौन हम हठात किना निश्वास जोर चलवा घुंगुड़ी जो रिलीज हो जाए से जोर निश्वास चले एवं बारंबार कड़ लौटेवा पार्टी लाड़ गड़ी जा तकियार देखिए गुड़ाए लोक पार्टी लाड़ गड़ी जाए एवं निदरे उठी पड़ा सी निदरे थी एत जोरे सफोकेशन फिल कर से उठी पड़ निदर उठी पड़ा एवं से दिन बेला ताकू हालिया लगे थका लगे दुर्बलिया लगे एवं स्मरण शक्ति कमी गाड़ी गाड़ी रे जाउतिले निद लगे एवं आर्ली मॉर्निंग एक्सीडेंट जिते भी आजिकालिका दुनिया में जिते सब एक्सीडेंट होची आर्ली सकाळे सबुरा जो स्लीप रिलेटेड बा जो आपनिया रिलेटेड अत्यधिक घुंडी जोगु से निश्वास बंद हो जाए एवं हठात किना जिते तार कंट्रोल हुएनी मानसिक स्तर में कंट्रोल रुएनी ता द्वारा एक्सीडेंट हुए। तो ये सब छोट मोट समस्या जो गुड़ाक घुंगुड़ी जनित हुए जोटा कि क्या पाक जी डाक्तर से भी बहुत बड़ समस्या कहीं यार जो सिम्पटम्स आ साइंस जोड़ाक अच्छी पिला क्षेत्र में जमी कहली चिड़चिड़ापण हवा स्मरण शक्ति कमी जा एवं ध्यान न दबा स्कूल ध्यान न दबा पाठरे मन न दबा अस्वाभाविक प्रक्रिया सब जो पिला क्षेत्र में डेभलप कर सबूर कारण हूँ ये घुंगुड़ी। टीम ओडिया मनोरंजन भिन्न स्वादर।